अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अवकाश। आप देख रहे हैं बर्ड्स चैनल की एक नई और फ्रेश एपिसोड के अंदर। दोस्तों आज आपको जो वीडियो देखने को मिलेगी इसके अंदर आपको एक नई चीज़ सिखाऊंगा, एक नई चीज़ के बारे में बताऊंगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आपने ये वीडियो एंड तक देखी तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहले दोस्तों जिस टॉपिक पे हमने बात करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। आज हम बात करेंगे मोल्टिंग के ऊपर कि मोल्टिंग क्या होती है और इसके क्या फ़ायदे हैं, कब करवानी चाहिए और कब हो जाए तो उसके क्या नुकसानात हैं। आज वो मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा। ये लाजमी नहीं है कि आपके सुरखाब में हो, ये बात आप जहन में रख लें। ये आपके पैरट से लेके यानी कि कोई भी दुनिया का किसी किस्म का बर्ड हो, चाहे वो ग्राउंड बर्ड है या फ्लाई बर्ड है, उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन जो आप सामने देख रहे हैं ये एक लेडी एमरेट का ब्रीडर मेल और 2 फ्रेश पठिया फीमेल्स हैं। तो उसके ऊपर आज ये मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों कि मेरे पास लेडी एमरेट का मेल मोल्टिंग पे गया ब्रीडिंग सीज़न के अंदर। क्या फ़ायदा था या क्या नुकसान था वो आप दोस्तों के साथ शेयर करूँगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं बर्ड से रिलेटेड और हर किस्म के बर्ड से रिलेटेड टॉपिक्स पे वीडियोस बनाता रहता हूँ आप दोस्तों के लिए। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन का बटन आ रहा होगा उसको ज़रूर प्रेस कर लें। और देखिए दोस्तों, सबसे पहली जो चीज़ दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था वो ये कि ये पेयर मोल्टिंग पे क्यों गया है। और ब्रीडिंग सीज़न के बिल्कुल करीब लेडी एमरेट का एक पेयर हमारा मोल्टिंग पे गया, सिल्वर फेजेंट का पेयर मोल्टिंग पे गया, जो कि बहुत ही अफसोस की बात है, बहुत ही दिल दुखाने वाली बात है कि जब ब्रीडिंग सीज़न के लिए हमने पूरा साल मेहनत की, तो जब ब्रीडिंग सीज़न का टाइम आया, अंडे लेने का टाइम आया, अप्रैल के अंदर अंडे स्टार्ट हो जाते हैं कि सम टाइम मार्च में, सम टाइम अप्रैल में। फेजेंट्स की बात कर रहा हूँ। तो उस वक्त हमारे फेजेंट्स जो है वो मोल्टिंग पे चले गए हैं कुछ पेयर। बहुत दिल दुखा, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी थी, कुछ हमारी गलती भी थी और उसी गलती को आज मैं सामने आके रखूँगा, क्योंकि इंसान गलतियों से सीखता है। और मेरा असूल है कि मैं कभी अपनी गलती को छुपाता नहीं हूँ, बल्कि उसको देख के सीखता हूँ कि आइंदा वो गलती ना हो। तो आज जो गलती हमने की या इस वक्त जो हमसे गलती हुई वो ये कि ये मोल्टिंग पे जब गया हमने इसकी केयर नहीं की। दूसरी बात कि ये मोल्टिंग पे गया हमारी गलती की वजह से। कोई भी बर्ड होता है जो नए शौकीन होते हैं उनके लिए सबसे बड़ा मसला ये होता है कि उनको पता ही नहीं होता कि मोल्टिंग का टाइम कौन सा है और कब परिंदा मोल्टिंग पे चला गया है, और वो ब्रीड नहीं करता और लोग डिसाइड होके परिंदे रखना छोड़ देते हैं या फिर बेच देते हैं नुकसान के ऊपर। तो आज कोशिश यही है कि ऐसी वीडियो बने, ऐसे बातें आप दोस्तों के साथ शेयर हों कि जो आप दोस्तों को हमेशा फ़ायदा दें। और सबसे पहली चीज़ दोस्तों जो मैं आप दोस्तों को बता रहा हूँ कि मोल्टिंग बेसिकली उस वक्त परिंदा करता है जब परिंदा हीट पे होता है, ब्रीड कर चुका होता है और अपने फैदर्स गिरा के पुराने फैदर्स को गिराता है और नए फैदर्स निकालता है, जिसमें टेल शामिल है, फ्लाई विंग्स शामिल है। उसके अलावा इसके जो पूरे बॉडी पे जो फैदर्स होते हैं, पर होते हैं, वो उसमें अंदर शामिल होते हैं। मोल्टिंग 2 किस्म की होती है। पहली मोल्टिंग होती है जो कि मुकम्मल परिंदा करता है 1 to all, टेल, फ्लाई विंग्स या और भी जितने पर्स वगैरह हैं, जैसे ये गर्दन के ऊपर झालर होती है। हर परिंदे की एक अपनी कंडीशन होती है, उसके हिसाब से वो मोल्टिंग करता है। लेकिन एक मोल्टिंग होती है जो कि स्मॉल लेवल पे होती है, जो कि थोड़े बहुत हल्के फुल्के टेल के पर गिरा के, फैदर्स वगैरह गिरा के बॉडी के वो निकल आते हैं। और ये जो पीरियड होता है इसका एक साल के अंदर 1 महीना या आधा महीना या 1.5 महीना होता है मोल्टिंग का। लेकिन जो मुकम्मल मोल्टिंग होती है ये इंसान की गलती की वजह से भी हो सकती है परिंदों के अंदर, और नेचुरली कुछ चेंजिंग की वजह से भी हो सकती है, या फीडिंग के अंदर आपकी गलती हो सकती है। ज़्यादा आप पॉलीथीन शीटें लगाएंगे, बहुत गर्म रखेंगे, तब भी आपकी मोल्टिंग पे जा सकते हैं। हमारे बर्ड्स क्यों मोल्टिंग पे गए हैं जी? हमने तो ना इनको कोई गर्म फीड दी है ना कुछ। हमारे बर्ड्स गए हैं जी पॉलीथीन शीट की ज़्यादती की वजह से, यानी कि पॉलीथीन शीट बहुत ज़्यादा लगी हुई थी, मुकम्मल कवर कर दिया, वेंटिलेशन सिस्टम हमने बंद कर दिया, जिसकी वजह से परिंदे मोल्टिंग के ऊपर चले गए। आपके साथ अगर ऐसे कभी मसला हो, सर्दियों के अंदर हमेशा कोशिश करा करें कि दिन को धूप के वक्त इनके जो पॉलीथीन है वो हटा दे, ताकि वेंटिलेशन सिस्टम इनका प्रॉपर चलता रहे, हवा फ्रेश आती जाती रहे। मैं ऑफिस चला जाता था, परिंदों के पर्दे यानी शीटें हटा नहीं सकता था, जिसकी वजह से अंदर हबस बनती थी, गैस बनती थी, और उसकी वजह से परिंदे मोल्टिंग के पे चले गए।
गर्म फीड भी हो सकती है, लेकिन हम गर्म फीड डाल नहीं रहे, तो उस वजह से हम उसको रिजेक्ट करते हैं कि ये गर्म फीड की वजह से नहीं गए। टोटली सबसे बड़ा इशू जो आया वो आया जी वेंटिलेशन का प्रॉपर ना होना। दूसरा मसला हो सकता है लाइटिंग का होना, जो आपको नज़र आ रही है सामने लाइट लगी हुई, रात को ये लाइट जलती रही है 2-4 दिन। जब आप लाइटिंग का डिसेबिलिटी करते हैं, यानी कि आपने लाइटिंग लगा दी है, परिंदों को रोशनी देना शुरू कर दिया रात को, तो परिंदे सो नहीं सकते प्रॉपर। परिंदे सुबह आपके सुस्त होंगे, रात को खेलते रहेंगे, दिन को सुस्त होंगे, जिसकी वजह से भी परिंदे जो है वो डिसेबल होते हैं। परिंदों के अंदर ब्रीडिंग का मसला आ रहा होता है, परिंदों के अंदर बहुत ज़्यादा मसाइल होते हैं। इसलिए रात को कभी भी शेड की लाइटें ना लगाएं। रात को शेड की लाइटें बंद रखें, ज़रूरत का वक्त लगा के थोड़ी देर उसके बाद बंद कर दें, क्योंकि जब आप शेड की लाइटें लगाएंगे तो बग़ैर सीज़न के अनफर्टाइल एग्स भी आपके पास आएंगे। ये इशू भी आप दोस्तों के साथ होगा। इसके अलावा दोस्तों मैं जो आप दोस्तों को रिकमेंड करूँगा, अगर आप परिंदे रख रहे हैं, चाहे वो फैंसी पोल्ट्री है, पैरट्स हैं, ग्राउंड बर्ड्स में कोई भी वैरायटी है, कभी भी अपने बर्ड्स को ज़्यादा हीट ना दें। ज़्यादा हीट किससे दी जाती है? उबला हुआ अंडा ज़्यादा ना डालें, कवा ज़्यादा ना डालें, अलसी ना डालें, गर्म चीज़ें, जो चीज़ें गर्म है, जिनकी तासीर गर्म है, वो डालें ज़रूर, लेकिन कम मिकदार में, एक लेवल के ऊपर डालें। एक दिन डाल के 2 दिन छोड़ के फिर एक दिन डालें। रेगुलर डालेंगे, हफ्ता 2-3 दिन, दो हफ्ते रेगुलर डालेंगे, आपके बर्ड्स मोल्टिंग पे चले जाएंगे, ब्रीड नहीं करेंगे। जैसे कि आपके सामने लेडी एमरेट का पेयर मुकम्मल मोल्टिंग पे जा चुका है, उम्मीद है कि ये अप्रैल तक मोल्टिंग मुकम्मल कर लेगा। अगर इसने अप्रैल तक अपने पर झाड़ के मुकम्मल ना निकाले तो ये ब्रीड हमारे पास नहीं करेगा। और ब्रीड ना करने का मतलब 2 साल का डिले, यानी 1 साल ये वाला डिले हो चुका है, पिछले साल से हमने लिया हुआ है, तो तकरीबन 2 साल का डिले आ जाएगा, जो कि बहुत बड़े नुकसान की, 2 सीज़न का बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो दुआ करें, अल्लाह करे ये मोल्टिंग मुकम्मल कर जाएँ और हमारे पास ब्रीड कर जाएँ। और जब भी आप बर्ड्स रखें, उनको वेंटिलेशन सिस्टम प्रॉपर दें, उनकी फीडिंग प्रॉपर करें। अगर आपके बर्ड्स देखें, आपके बर्ड्स टेल सबसे पहले कराएंगे, ये उनकी निशानी होती है मोल्टिंग की। टेल कराना शुरू करें, उनको फ़ौरन ठंडी चीज़ें दें, ताकि आपके बर्ड्स मोल्टिंग से रुक सकें। आप फर्स्ट स्टेज पे मोल्टिंग रोक सकते हैं, लेकिन अगर आपने टेल गिराते हुए उनको ठंडी चीज़ें नहीं दी, उनकी मोल्टिंग नहीं रोकी, तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। इसी के साथ किसी किस्म का दोस्तों आपका सवाल हो, कमेंट बॉक्स के अंदर मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं इंशाल्लाह आपको जवाब दूंगा। वीडियो कैसी लगी आप दोस्तों ने लाजमी कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। अच्छी लगी तो लाइक कर दें और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। इसी के साथ दोस्तों मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।